रचना तुम्हारा थार, तुम्हारा रेगिस्तान। लू बह चली है अपने चिर परिचित अंदाज में और मैं सहम सा गया हूँ मैं रेगिस्तान। ये बड़बड़ती पता नहीं क्यों और कैसे मेरे हिस्से में आन पड़ी। मैं ठोर देता हूँ इसे बहने को, इसे बजने को। इसके संग उष्ण परवाह होता है तप्त गरम लो सा रक्तिम सा। मैं ठहरा शीतल और आसुत जल सा निर्मल सदियों से थपेड़े सहन करता हुआ। मेरे पुरखे कहते थे कि जो भौंकता है वो काटता नहीं। मैंने गिन के गांठ बांध रखी है मेरे पूर्वजों की बातें। वे बताते थे कि बेटा हम कभी सागर हुआ करते थे। मुझे सहसा टिथिस सागर से कुछ नाम कौंध आते हैं और मेरे पूर्वज बेइंतहा प्यारे लगने लगते हैं कि भले ही शुष्क ही सही पर मेरा इतिहास आर्द्र और सजल है। अब हमारे बो खींप और सीढ़ियों को बाहरी हवा लग चुकी है। जैसे पहले भूत या भूतन लगते थे, अब वे पराई छां की तुलना में स्वयं को दीन हीन और क्षीण महसूस करने लगे हैं। ये वो बरसाती नाले या गिरगिटी हैं जो कपड़ा तक उधार का पहनते हैं और तथाकथित आधुनिक होने का दिखावा करते हुए मुझ रेगिस्तान पर अपनी कोट झाड़ते हैं और बोलते हैं कि काश मैं इस निर्जन रेगिस्तान को पहले दरकिनार कर पाता। सुनो वत्स, तुम्हारी माताश्री पिताश्री से मेरे बारे में पूछना। शुष्क और संसाधन रहित होने के बावजूद मैं स्वयं पर और निर्भर हूँ और स्वयंभू हूँ। तुम्हारी परिजनों की आंख में गहरा झांक कर देखना कभी, जैसा वे मेरे कैर खेजड़ी और रोहिड़े में देखते हैं, ऐसा वे तुम्हें अपनी गोद में लिए देखते थे कि जब तुम एक लार्वा से थे, चींटी जैसे। मैं तुम्हारी माँ की कंचुकी और चोंदड़ी में बसा पसीना हूँ। तुम्हारे पिताश्री के अंगरखे और पोतिये से बहता श्रम कण हूँ जो कि मोगरे की खुशबू को नॉकआउट कर हरा देता है। मैं वही थड़वट हूँ वत्स, मैं वही थड़वट हूँ। कुछ वर्ष पीछे लौटकर स्वयं को मेरे संग महसूस करो। माटी से बने बर्तन, बड़ा सा बेड़ा, पानी की एक एक बूंद के लिए भटकते तुम और तुम्हारा परिवार। घड़े और मटकियों में भर भर लाते थे तुम वो अमृत की बूंदें और अपनी टांकली भरते थे। सप्ताह सप्ताह नहाते नहीं थे तुम। डेढ़ी भर पानी तब बिस्लेरी हुआ करता था। चिमनी और लालटेन दूर की कौड़ी थी जब तुम खीरा भी पड़ोसी से मांग कर लाते थे। मैं रेगिस्तान हूँ सदियों से निर्विकल्प। तुम मतलबियों ने मुझे सुखा दिया जबकि मैं पहले कभी सागर हुआ करता था। तब मेरे अंक में खेलते थे वे निर्दोष जलचर जिनके अवशेष अब भी मेरी गोद में तुम्हें मिलते हैं। अब भी वक्त है प्यारे, समझ को परिपक्व कर आधुनिकता के चश्मे को उतार फेंक और लौट आ मेरे पहलू में। तुम्हारी पीढ़ियों को सहेजा है मैंने, ये तुम प्रथम पीढ़ी हो कि जो मुझसे अलगाव बनाए हो। थार हूँ तुम्हारी पीढ़ियों का गवाह साक्षात, बस यही कह सकता हूँ कि लौट आओ पुनः अपनी माँ की गोद को महसूस करने। मैं आज भी निष्कलंक और निर्विवेश हूँ। मुझे उड़ीक रहती है तुम्हारी कि कभी न कभी आओगे, मतलब से ही सही गरज से ही सही, पर मेरे आंचल में कि जो सदैव तुम्हारी होरड़ी घातता रहता है। तुम भूल सकते हो मुझे, मैं कभी न भूल सकता तुम्हें। मेरे साफ सुथरे धोरे और वह वनस्पति की कदाचित तुम्हारे स्मरण में हो, वह सब तुम्हें याद करते हैं। लौट आओ प्रिय, मैं और मेरा पारिस्थितिक तंत्र तुम सा अवगुणी नहीं है वत्स। सब वही और वैसे ही हैं जैसे तुम छोड़ गए थे। एक बार आकर उस झाड़ खेजड़ी रोहिड़े नीम गेंदुड़ी को स्पर्श कर दुलार पा लो कि जिसकी छांतले तुम्हारा बचपन बीता था, जहाँ तुम अपने बाल सखाओं संग खेले कूदे और बड़े हुए थे। वो रंभाता गोवंश, हिनहिनाते अश्व, मिमियाती भेड़ें बकरियां सब तुम्हें याद करते हैं। हमारे सर्वकालीन साथी ऊंट अब
चूकने के कगार पर हैं, जानलेवा पांव के तले। झोंपड़ियां अपना अस्तित्व खोने को है और मनुष्यत्व तो कब का जा चुका है वत्स। वक्त हो तो आकर निहार लो प्रिय, मैं वही हूँ जो तुम्हारी 7 पीढ़ियों का गवाह हूँ। फिर न कहना कि देरी हो गई, तुम्हारी पीढ़ियों के वैभव को अपने अंक में लपेटे हूँ। चाहना तो यह है कि तुम आकर उसे संभाल लो प्रिय, आके संभाल लो। प्राकृतिक आपदाएं तभी विभत्स और हृदय विदारक सी बन उठती है कि जब तुम बेगरज और मतलबी हो चलते हो। मैं अब भी तुम्हारा हितैषी और परिजन हूँ कि जो तुमसे निवेदन कर रहा हूँ कि लौट आओ, लौट आओ। गोदी में, मेरे आंचल में यत्र तत्र उगी इस विदेशी झाड़ीनुमा जहरी विषधारा को साफ करो और प्राकृत प्रेम कायम करो। मेरी आखिरी उम्मीद तुम ही हो वत्स। सागर से सहरा बन गया मैं तुम्हारी हठ धर्मिता तले, और अब भी कहना न मानो तो जल जला तो आ ही रहा है। फिर न कहना कि चेताया नहीं, फिर न कहना कि चेताया नहीं। तुम्हारा थार, तुम्हारा रेगिस्तान। लेखक रूपेश जी सोलंकी, गाँव देदूसर, स्वर जबर सिंह राठौड़।